चाय पियोगे? मैं भी क्या पूछ रहा हूँ, चाय तो सब पीते हैं, लेकिन चाय का असली मजा तो बिस्कुट के साथ है। वैसे क्या बिस्कुट बॉल आती होगी? अबे साले, आप लोग भी सोचते हो कि पागल है ससुरा, हर चीज की बॉल ढूंढता है। लेकिन मैं क्या करूँ, बॉल कलेक्टर होना आसान थोड़ी है। पाप से बचने के लिए पूजा बॉल मंगाई, कोल्ड ड्रिंक पीने का मन किया तो ड्रिंक बॉल मंगाई, गुस्सा आया तो पंच बॉल मंगा ली, और यहाँ तक कि अपने मुंह वाली बॉल भी मंगाई। लेकिन इस साल भी आईफोन नहीं खरीद पाया। ऐसा लग रहा है मेरी किस्मत पे काले बादल छाए हुए हैं। लेकिन अगला साल आने दो, इन काले बादलों को बॉल में भर के अपने बॉल कलेक्शन में ऐड करूंगा। लेकिन भाई 2026 में तो दुनिया खत्म है, तो क्यों ना इन बादलों को अभी बॉल में भर लें, क्योंकि अगले साल मेरे को फुल गुड लक मांगता है। जरा देखूं तो आपकी उंगली अभी तक लाइक बटन को छुई की नहीं छुई तो छू लो यार। इस बॉल के अंदर कैद है काले बादल, और उसमें से बारिश भी निकल रही है, और ये बॉल घर में गुड लक लाती है।